तो गाइस ये है हीरो स्प्लेंडर प्लस। तो यहाँ पर एक मैकेनिक भाई ने इसका जो है तकरीबन 6 से 7 महीने पहले इंजन किया था। तो इंजन के अंदर से यहाँ पर बहुत ज़्यादा साउंड आ रही है। और यहाँ पर देखिए मैं खुद दिखा दूँ यहाँ पर कितना ज़्यादा ये ऑयल लीकेज कर रही है। सारा इंजन यहाँ पर जो है ऑयल में गंदा हो रहा है। तो चलिए पहले हम इसकी साउंड सुनाते हैं। और इसके अंदर से इतनी ज़्यादा साउंड्स है। तो और यहाँ पर बाइक वाइट स्मोक दे रही है। तो उज्जैन इसको आप पहले स्टार्ट करो। तो देखो यहाँ पर बाइक कितनी ज़्यादा वाइट स्मोक दे रही है। बस तो देखिए इंजन के अंदर से कितनी ज़्यादा साउंड आ रही है। मैं आपको सुना दूं। देखिए यहाँ पर चलिए बाइक का मीटर तो बंद ही है। तो इसके अंदर से बहुत ज़्यादा साउंड आ रही है। तो हमने जो है इस बाइक का इंजन करना है। मैं आपको यहाँ पर इसकी रीडिंग दिखा दूँ 40,836। और इसका नंबर आप नोट कर सकते हैं। यहाँ पर ये नंबर प्लेट है। अब यहाँ हमें बोले कि यहाँ पर जो है ये इंजन दूसरा किया और उसकी साउंड बाद में दूसरी सुना दी। बहुत सारी पब्लिक होती है जो बिना सोचे समझे ही हमें उल्टे सीधे कमेंट कर दिया। तो चलिए हमने इसका इंजन करना है और किस तरीके से करना है ये आज आपको मैं इस वीडियो में फुल डिटेल में जानकारी दूंगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।